किसी नगर में एक सेठ सेठानी थे। उनके पास बहुत धन संपत्ति थी, पर उनके कोई संतान नहीं थी। भादवा मास में कजली तीज माता का व्रत आया। सेठानी ने पूजा करके तीज माता से कहा, हे निमड़ी माता, यदि मेरे पुत्र हो जाएगा तो मैं आपके सवामण का सत्तू का भोग लगाऊंगी। उसके बाद तीज माता की कृपा से सेठानी के 7 बेटे हो गए, परंतु सेठानी ने तीज माता के सत्तू का भोग नहीं लगाया। जब पहला बेटा विवाह लायक हुआ तो सुहागरात के समय एक सर्प ने बेटे को काट लिया। उसी समय उनका बेटा मर गया। उसके बाद सेठानी के सभी बेटे भी विवाह के बाद पहली रात को सर्प के काटने से मर गए। अब उनके 7वें बेटे से कोई भी विवाह करने को तैयार नहीं हो रहे थे। तब सेठानी ने अपने पति से कहा कि आप हमारे 7वें बेटे की सगाई बाहर किसी दूसरे नगर में करके आओ। सेठ जी सगाई करने के लिए घर से चले, विवाह का मुहूर्त भी निकाल लिया। सेठ परिवार व गांव वालों के साथ बारात लेकर गया और 7वें बेटे का विवाह हो गया। बारात विदा हुई। लंबा सफर होने के कारण माँ ने अपनी बेटी से कहा कि बेटी, रास्ते में तीज माता का व्रत आएगा, रास्ते में निमड़ी माता का विधि पूर्वक पूजन कर कल्पना ससुर जी को दे देना। उसके बाद धूमधाम से बारात चली। रास्ते में तीज का दिन आया। तब बहू निमड़ी माता का पूजन करने लगी तो निमड़ी माता पीछे हट गई तो बहू ने हाथ जोड़ विनती करने लगी। बहू की करुण विनती सुनकर तीज माता ने कहा, तेरी सासू जी ने बोला कि जब मेरे बेटा हो जाएगा तो सवामण का सत्तू का भोग लगाऊंगी। मैंने तेरी सास को 7 बेटे दिए, पर 7 पुत्र हो जाने पर भी तेरी सास अपना वचन भूल गई। तब बहू बोली, है माता, हमारी भूल माफ करो, मैं ससुराल जाते ही पहला काम अपनी सास से यही करवाऊंगी। तीज माता नववधू की भक्ति व श्रद्धा देख प्रसन्न हो गई। बहू ने निमड़ी माता का पूजन किया। बहू के घर में प्रवेश करते ही उसके 6 जेठ प्रकट हो गए। सासू जी ने धूमधाम से सबका गृह प्रवेश किया। तब बहू ने कहा, आपने जो तीज माता के सत्तू बोला था उसको याद करो। सासू जी को अपना दिया, वचन याद आ गया। अगले साल भादवा मास में कजली तीज का व्रत आया तो सास ने 7.25 मण का सत्तू बनाकर निमड़ी माता के भोग लगाया और धूमधाम से विधिवत निमड़ी माता का पूजन किया। हे निमड़ी माता, जिस प्रकार सेठ के घर में आनंद हुए वैसे ही सबके घर में आनंद करना, अखंड सुहाग देना, संतान को लंबी आयु प्रदान करना। तीज माता की जय, निमड़ी माता की जय।